हमारी दुनिया से विलुप्त हो चुके ऐसे जानवर जिनकी आवाज आप पहली बार सुनोगे। सबसे पहले 90 साल पहले विलुप्त हुआ टास्मेन टाइगर, जो कि इतना खतरनाक था कि अपने जबड़े को 120 डिग्री के एंगल तक खोल सकता था और उससे भी ज्यादा खतरनाक थी उसकी आवाज। नेक्स्ट है ऐसा शिकारी जानवर जो आसमान में हमेशा मौत की तरह घूमता रहता था, जिससे करोड़ों साल पहले पृथ्वी पर मौजूद हर एक जीव डरता था, जिसका नाम था क्वेटलस कोस्टल। और ये इतने विशालकाय होते थे कि इनकी हाइट 18 फीट तक हो जाती थी। नेक्स्ट है 345 साल पहले विलुप्त हुई डोडो बर्ड, जिसकी आवाज कुछ ऐसी थी।